ध्यान दीजिए, गोरखपुर के रास्ते मुजफ्फरपुर से आने वाली मुरादाबाद के रास्ते आनंद विहार टर्मिनल को जाने वाली गाड़ी संख्या 12557 संक्रांति एक्सप्रेस कुछ ही समय में प्लेटफॉर्म क्रमांक 2 पर आ रही है। May I have your attention please? Train number 12557 Sankranti Express from Muzaffarpur via Gorakhpur to Anand Vihar Terminal via Moradabad is arriving on platform number 2